चंद लाइनें लिख के लाई हूँ सावन के ऊपर कि देखिए हम ही लोगों को नहीं इच्छा होती है, किसी और को भी इच्छा होती है कि सावन आए। आज धूप का तन बदन जल उठा, आज धूप का तन बदन जल उठा, गुजारिश करी बादल से उसने एक बूंद बारिश की। उड़ा जा रहा था चंचल हवा का दामन थामे, वही थम गया जमकर बरसा, तन मन भिगो कर तपती धूप को शीतल कर गया। तो देखिए हम लोग सब धूप के सावन के बारे में कितना अच्छे से ईगरली वेट करते हैं, उतना ही प्रकृति भी वेट करती है। तो अब मैं आपको कजरी सुनाऊंगी। पिया घर लौट आओ परदेश से, छाई सावन की बदरिया झूम झूम के, सावन सावन की बदरिया आई झूम के, कारी कारी बदरिया लिख लिख पाती तुमको भेजत है, लिख लिख पाती तुमको भेजत है। पिया घर लौट आओ परदेश से, पिया घर लौट आओ परदेश से, छाई सावन की पदरिया बदरा गरजे बिजुरिया चमके, बदरा गरजे बिजुरिया चमके, बोलने लागी कोयलिया कूक कूक के, आई कारी बदरिया रिम झिम रिम झिम बरसे बदरिया, घिर घिर बरसे कारी बदरिया, मयूर पगियन में नाचे ठुमक ठुमक के, पिया घर लौट आओ। दरस बिना तोरे अखिया प्यासी, जिए रात से छाई उदासी, कदरी कैसे खेलने जाऊं बन सवर के, पिया घर लौट आओ परदेश से। रैन अंधेरी मोहे डराए, रैन अंधेरी मोहे डराए, लाख बुलाऊं निंदिया ना आए, तुम बिन पिया मोहे कछु ना सुहाए, पिया घर लौट आओ। सुनी पड़ी मोरे दिल की बगिया, कासे कहूँ मैं मन की बतिया, पिया झर झर बरसे मोरे नैन रे, पिया झर झर बरसे मोरे नैन रे, पिया घर लौट आओ। अब वो अमुआ की डाली पे झूला देखती हैं तो क्या बोलती हैं, अमुआ की डाली पे झूले पड़े हैं, अमुआ की डाली पे झूले पड़े हैं, कान्हा संग राधे झूला झूलत है, मितवा घर लौट आओ परदेश से, मितवा घर लौट आओ परदेश से, छाई सावन की बदरिया। अब एंड में वो सोचती है कि अभी नहीं आ पा रहे हो, तो वो क्या सोचती है, वो आखिरी पंक्तियां, नभ पर बादल बन कर छाओ, नभ पर बादल बन कर छाओ, मेघ मल्हार हमको सुनाओ, मोरे आंगन में मोत
बरसाओ रे इश्क बन कर मुझ पे, बरस जाओ रे इश्क बन कर मुझ पे, बरस जाओ रे प्रेम रस में भिगो कर, महकाओ रे पिया घर लौट आओ परदेस से। धन्यवाद। अभी पुराने जमाने का माहौल है तो सोचा मैं भी आप लोगों को पुराने जमाने में ले चलती हूँ। वो जमाना जब हम लोग सब छतों पे जाया करते थे और मोहल्ले में क्या होता था, घर एक दूसरे के साथ में लगे होते थे, छतें छतों से जुड़ी होती थी। आजकल तो घर आसमान छू रहे हैं, छतें मकान से गायब ही हो गई हैं। और छतें जो होती थी बहुत राजदार होती थी, लोगों के इश्क के अफसाने उन लोगों के पास में बहुत होते थे। तो आप एक इमेजिन करिएगा कि दो घर की छतें लगी हुई हैं और वहाँ के एक लड़के का एक लड़की के साथ में इश्क है, तो वो कैसे चल रहा है। तो छतों पर हुस्न इश्क के अफसाने, याद आता है छतों का वो जमाना, वो हुस्न इश्क का अफसाना, वो भी क्या आशिकी का दौर था, शर्मो हया का जोर था, ख्वाब मचलते थे चुपचाप, ख्वाब मचलते थे चुपचाप, हुस्न और इश्क छतों पर छुप छुप के मिलते थे, लब खामोश रहते थे प्यार भरी निगाहों से, दिल के जज्बात पेश करते थे, किताब में रखकर दिल के अरमान एक दूसरे को देते थे। याद आता है छतों का वो जमाना, इश्क का अफसाना, हुस्न की एक झलक पाने को। अब इसमें मैंने हुस्न लड़की के लिए यूज किया है, हुस्न की एक झलक पाने को इश्क तपती दोपहरी में चुपके से छत पर नंगे पैर जाकर धूप ओढ़कर मुंडेर पर बैठ जाता था। छतों के चारों तरफ एक वो थोड़ा सा वॉल रेज होती थी, उसको मुंडेर बोलते थे। चुपके से छत पर जाकर धूप ओढ़कर मुंडेर पर बैठ जाता था हुस्न, कपड़े सुखाने या गीली जुल्फें सुखाने के बहाने छत पर आता था। एक झलक देखते ही दिल बल्लियों उछलने लगता था, इश्क गुलाब का फूल बनकर वहीं बिछ जाता था। अब आप सोचिए जरा इश्क कैसा है, वो अपने आप को कैसे पेश कर रहा है। इश्क गुलाब का फूल खुद बनकर वहीं बिछ जाता था, हुस्न शर्म से लाल होकर और भी हंसी लगता था, दोनों सपने अर्गनी पर टांग कर दिन में सुनहरे ख्वाब देखते थे। अर्गनी जिसपे कपड़े टांगे जाते हैं, रस्सी जो होती है ना लोग, उसको अर्गनी कहते हैं यूपी बिहार में। हुस्न शर्म से लाल हो जाता था और हंसी लगता था, दोनों सपने अर्गनी पर टांग कर दिन में सुनहरे ख्वाब देखते। याद आता है छतों का वो जमाना, वो हुस्न और इश्क का अफसाना। कभी हुस्न अचार का मर्तबान धूप में रखने या पापड़ बढ़िया सुखाने के बहाने इश्क से मिलने चुपके से आता था, चिलमन हटाकर निगाहों से निगाहें जब टकराती, धूप की गर्मी प्यार की शीतल छांव में बदल जाती, इश्क आंखों से राजे उल्फत जताकर हुस्न के दिल की धड़क बढ़ाता था, उल्फत का जाम निगाहों से पिलाकर मदहोशी का माहौल बनाता था। वो जमाना जो था उसमें ज्यादातर लोग एक्सप्रेस नहीं करते थे कि हाँ हम तुमसे प्यार करते हैं, जैसे आजकल है लोग बोल देते हैं आई लव यू, और जितनी जल्दी बोलते हैं उतनी जल्दी खत्म भी होता है, है? तो वो जमाना बहुत अलग था। इश्क आंखों से राजे उल्फत जताकर हुस्न के दिल की धड़कन बढ़ाता, उल्फत का जाम निगाहों से पिलाकर मदहोशी का माहौल बनाता था, जी करता था घंटों इसी तरह बैठे बैठे दीदार करते रहें, बहुत लुभाता था उसका शर्माकर दुपट्टे में उंगली लपेटना, जरा सी आहट पाकर मुंह में आंचल दबाकर पलट कर भाग जाना। छतें राजदार होती थी अनेकों इश्क की दास्तान की, रास दबाए रहती थी अक्सर इश्क का सफर, छतों पर शुरू होकर शादी के मंडप पर मुकम्मल होता था। वो छतों की मुलाकातें अब चैट में बदल गईं, जिंदगी छोटे छोटे घरों में कैद होकर रह गई,
छतें अब सिर्फ सपने में रह गई। धन्यवाद।